आज की वीडियो में बताऊंगा होनिस्ता वर्जन 10.2 की सीक्रेट सेटिंग्स और रीमेंशन स्टोरी लगाने के लिए भी सॉल्यूशन बताने वाला हूं, जिसमें म्यूजिक भी वर्क करेगा। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। और कई सारे न्यू फीचर्स भी बताऊंगा जो कि ऐड किए गए हैं होनिस्ता में। इन सभी को जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखना और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को भी एक लाइक कर दो। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। सबसे पहले तो आप होनिस्ता ऐप को डाउनलोड कर लेना मेरे टेलीग्राम चैनल से। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और आपने अभी तक होनिस्ता वर्जन 10.2 की ट्यूटोरियल वीडियो नहीं देखी तो इसमें आपको लिंक भी मिल जाएगा, यहाँ से आप वीडियो भी देख सकते हो। इसमें आईएस इमोजी और फॉन्ट भी यूज करना बताए हैं। और होनिस्ता को डाउनलोड करने के बाद अपने मोबाइल में ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद आपको सेटिंग वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे इंस्टाग्राम सीक्रेट ऑप्शन लिखा हुआ दिख जाएगा। सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना और यहाँ पे ऊपर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आप सिंपली पोस्ट वाले पे क्लिक कर देना और इस फर्स्ट वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना। इसको इनेबल करने के बाद आप 20 तक पोस्ट शेयर कर सकते हो अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर, कुछ ऐसे। इसके बाद जाएंगे हम स्टोरी वाले ऑप्शन पर और यहाँ पे आपको सेकंड में कमेंट ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको इनेबल कर देना। इसको इनेबल करने से आपको सभी कमेंट शो होंगे, कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। इसके बाद फॉन्ट एनिमेशन बैकग्राउंड वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना। इसको इनेबल करने से आपके स्टोरी फॉन्ट में बैकग्राउंड लग जाएगा और इसे आप एनिमेशन में भी शो कर सकते हो, कुछ ऐसे। इसके बाद आपको यहाँ पे राउंडिंग कॉर्नर वाले दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, इन दोनों ऑप्शन को इनेबल कर देना। इनको इनेबल करने से आप जब भी अपनी स्टोरी लगाओगे तो वो राउंड एज में हो जाएगी और साथ ही जब भी किसी दूसरे की स्टोरी देखोगे तो वो भी आपको राउंड एज में ही देखने को मिलेगी। नेक्स्ट ऑप्शन है वैलेंटाइन मेंशन स्टिकर, आप इस ऑप्शन को इनेबल कर देना। इसके बाद जब भी आप स्टिकर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके किसी को भी अपनी स्टोरी में मेंशन करोगे तो वो कुछ ऐसा शो होगा। इसके बाद है 60 सेकंड स्टोरी, आप इस वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना तो आपकी 60 सेकंड की स्टोरी लगना स्टार्ट हो जाएगी। अगर फिर भी काम ना चले तो आप मेरी ये वीडियो देख लो, इससे तो 100% आपकी 60 सेकंड स्टोरी लग ही जाएगी। नेक्स्ट ऑप्शन है न्यू बैकग्राउंड कलर, आप इस वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना। इसको इनेबल करने के बाद जब भी आप कोई स्टोरी ऐड करोगे तो यहाँ पे आपको कुछ न्यू बैकग्राउंड थीम देखने को मिल जाएंगे, जिनका यूज आप अपनी स्टोरी पे कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन है रिएक्शन ऑप्शन विद डिफरेंट इमोजी, आप सिंपली इस ऑप्शन को इनेबल कर देना। इसके बाद जब भी आप किसी की स्टोरी पे रिएक्शन करते हो तो यहाँ पे इमोजी पे क्लिक करके आप और भी किसी इमोजी का रिएक्शन भेज सकते हो, कुछ ऐसे। इसके बाद आपको डायरेक्ट वाले ऑप्शन में आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डायरेक्ट पिनिंग ऑप्शन, आप इसको इनेबल कर देना। इसके बाद आप किसी की भी चैट को यहाँ से पिन कर सकते हो तो वो नीचे नहीं जाएगी और वो चैट हमेशा ऊपर ही रहेगी। इसके बाद आपको सिंपली रील वाले ऑप्शन में आना है और यहाँ पे फर्स्ट वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना। इसके बाद आपको अपने रील सेक्शन में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिस पे क्लिक करके आप इस रील को इंटरेस्टेड पे क्लिक करोगे तो ऐसी ही रील आपको देखने को मिलेगी। अगर ऐसी रील नहीं देखना चाहते तो नॉट इंटरेस्टेड कर देना। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिलेगा स्पीड ऑफ प्लेइंग रील 2x, इसको इनेबल कर देना। अब आप रील के राइट साइड में क्लिक करके रखना तो ये डबल स्पीड में प्ले होगी। के बाद आपको प्ले एंड पुश वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना है। इस ऑप्शन के बारे में तो आप सभी को पता ही होगा। और साथ में डिसेबल फॉलो बटन इन रील वीडियो, इस ऑप्शन को भी इनेबल कर देना। इसके बाद जब भी आप कोई रील प्ले करोगे तो आप क्लिक करके उसको स्टॉप कर सकते हो और दोबारा क्लिक करोगे तो वो स्टार्ट हो जाएगी और साथ में फॉलो बटन भी हट जाएगा आपके रील से। इसके बाद आपको अदर वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ से टॉपिक ऑफ एक्सप्लोरर वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना। के बाद जब भी आप सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको पहले से ही टॉपिक सजेस्ट हो जाएंगे और मोर पे क्लिक करके आप और भी टॉपिक देख सकते हो। अब आपको रील ढूंढने में परेशानी नहीं होगी। इसके बाद न्यू डिजाइन ऑफ डिस्प्लेइंग स्टोरी वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना। इसके बाद आपकी स्टोरी का स्टाइल सर्कल से रेक्टेंगुलर में चेंज हो जाएगा, जैसा कि आपको फेसबुक में देखने को मिलता है। और नेक्स्ट ऑप्शन के लिए आपको यहाँ से थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेंड अवतार इन कमेंट, इसको इनेबल कर देना। इसके बाद आप कमेंट में इमोजीज के साथ साथ अवतार भी सेंड कर सकते हो, कुछ ऐसे। और अब आपको जाना है सिंपली बग फिक्स वाले ऑप्शन में और यहाँ पे आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे, इन चारों को इनेबल कर देना। इसके बाद आपको होनिस्ता में कोई भी प्रॉब्लम या बग्स देखने को नहीं मिलेगा। और रीमेंशन स्टोरी वो भी म्यूजिक के साथ लगाना चाहते हो तो उसका सॉल्यूशन भी बता देता हूँ, तो उसके लिए आप मेरी ये वीडियो देख लो। अगर ये वीडियो नहीं देखी है तो जल्दी से वीडियो पे क्लिक करो और वीडियो देख लो। बाकी इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी हेल्पफुल वीडियोस देख सकते हो।